आज इसकी मौत हो जाती। दरअसल ये चावल छिटका रहा होता है तो इसका साला दरवाजा बंद कर लेता है, जिसे देख इसकी फट के हाथ में आ जाती है। तभी जब दरवाजा खोलता है तो पूछता है, फिर वो बताता है कि दरवाजा अपने से बंद हो गया और बोलता है कि जीजा मैं कभी ऐसा नहीं करूंगा। दरअसल इनके गांव में एक राक्षस होता है जो रात को सबके घर पर आता है और चावल खाकर चला जाता है, लेकिन जिसके घर नहीं मिलता है तो मार देता है। तभी ये बाहर आता है और चावल को उठाता है तो उसका साला कहता है जाओ देख कर आओ। उसके बाद ये चावल पकड़ा कर देखने जाने लगता है। फिर अचानक दरवाजा टूट जाता है जिसे ये लोग देखने लगते हैं क्योंकि वो राक्षस आ गया होता है। तभी ये भाग कर जाता है तो उसकी बीवी और साला दरवाजा को बंद कर लेते हैं। फिर राक्षस घर में आने लगता है। फिर इसका पैर चावल पर पड़ता है, लेकिन गुस्सा हो गया होता है क्योंकि उन लोगों ने दरवाजा बंद कर लिया। अंदर इन लोगों की फट रही होती है। तभी राक्षस छत के ऊपर चढ़ जाता है। ये लोग दरवाजे पर लकड़ी लगाकर खड़े होते हैं। फिर ये छत पर जाने लगता है और पुलिस के ऊपर बैठकर देखने लगता है। तभी राक्षस आ जाता है और इन्हें डराकर पकड़ लेता है। बेटा तुम्हारी हर इच्छा पूरी होगी, बस लाइक सब्सक्राइब करके मालिक दो।